यह वो बिजली का खंभा है जोड़ा शार्ट होया है और इधर तकने पे मुकम्मल तौर पर रास्ते ब्लॉक वगैरह रख के तो निशानदेही जी रोड बिल्कुल नज़र ही को नहीं आवेगी और ये जरा सैलाबी रेला सी जी इस रोड की बहा के लै गया एक और नुकसान हो गया तो तकने पे जी सूरत हाल। अस्सलाम वालेकुम, मैं अंबर अपना यूट्यूब चैनल अंबर वकास ऑफिशियल तकन के उम्मीद करना सारे भैन भरा ठीक ठाक हो सो। अल्लाह का मैं दुआ है कि अल्लाह ताला संग देर खुशियाँ नसीब फरमान, अल्लाह ताला संग दो जन्नत कामयाबियाँ ता फरमान। अल्हम्दुलिल्लाह जी एक और वीडियो लैके आए सारे भैन भरावां खिदमत हाज़िर हाँ। जैसे कि तुसां थंबनेल और टाइटल तक असें पता चल गया सी कि आज नहीं मेरी वीडियो किस टॉपिक ने रिलेटेड है और इंशाल्लाह आगे चल के सांगी किस एरिए ना विजिट करवा सा और किस टॉपिक की वीडियो है तुसां बना के शेयर कर सा। इस टाइम जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने ग्रां मौजूद हाँ और अगेन जी बारिशा का एक स्पेल शुरू होया और ख़तरनाक तरीन स्पेल है। तकरीबन 12 घंटे तो लगातार बारिश होनी है, तेज़ बारिश लगी है होना और इस टाइम भी मैं अपने घर ने अल्हम्दुलिल्लाह बाहर मौजूद हाँ। तो मैं सोचा कि भैन भरावां नाल अगेन अपडेट शेयर करिए बारिश आने वाले नाल और उस तो बाद इंशाल्लाह जुलांगे जरा असने ग्रां है करीब तक नाला गुजरना पाया उस नाले की सूरत हाल है क्योंकि काफ़ी नदी नाले ने असने ग्रां तो करीब तो गुजरने पे। बहरहाल जरा एक वड्डा नाला जिसने मैं इस तो पहला वीडियो बना के तुसां नाल शेयर की है और काफ़ी भैन भरावां पसंद भी की सी। बहुत बहुत शुक्रिया सारे। अज इस नाले की सूरत हाल है इस टाइम लेटेस्ट और उस तो अलावा काफ़ी असल ग्रां ने घर इस नाले ने बिल्कुल करीब उन्होंने की सूरत हाल है। अल्लाह ना करे अगर पानी स्पीड ना आवे और तेज़ पानी आवे इस नाले के अंदर तो इन्होंने घर के अंदर भी पानी जा सकना है, जानी और माली नुकसान भी हो सकना। और इस टाइम भी मैं बिल्कुल घर ने बाहर खड़ा अली साहब मेरे नाल जी इधर तकने पे नीचे सही पानी नज़र आना पाया और इस टाइम हल्की हल्की बारिश लगी है। बहरहाल सूरत हाल तकने पे एक सूरत हाल है, पानी गुजरने पे गलियाँ नहीं है सूरत हाल है। अली साहब आज मौसम कैसा हो गया है? खूबसूरत है जी। अच्छा तो बारिश ने वाले नाल क्या आने आज फिर नाला आया सी या नहीं आया होना का? आया सी बिल्कुल घर आती नहीं बारिश। एक और न्यूज़ सारे भैन भरावां शेयर कर छड़ा कि स्पेशली जेडे बिजली ने पोल हैं जिस टाइम सावन भादरे का महीना होना बारिशा का महीना अपने माल अपने बच्चे इन्होंने पोलों तो और खुद भी कोशिश करो जो भैन भरा पाकिस्तान बह के मैं वीडियो तकने पे इन्हों तो दूर रहा करो। अज भी सुबह एक नुकसान होया एक असने ग्रां का बंदा सी जी उसने एक भैंस जिसी मझ आखने ना बिजली का पोल जो शार्ट सी उसकी वजह तो उसने नाल लग के तो मर गई है। तो अल्लाह ना करे नैक्सट किसी का माली या जानी नुकसान हुआ स्पेशली अपने बच्चों का कि तकना चाहिए कोई इस तरह ने बच्चे खेलने बिजली ने जो खंभे इन्हें तो दूर रवने नहीं हाथ वगैरह ना लान। बाकी चलने हम नीचे उस एरिए जिथे बरसाती नाला गुजरना फिर उत्थे चल गए इंशाल्लाह वीडियो बनाएंगे शेयर करांगे। इस टाइम अगर मैं वीडियो बनाना उत्थे जाँ तो बारिश होने की है मोबाइल में पानी पै जैसे तो नीचे तकने हो पे जी हूँ इस टाइम काफ़ी तेज़ बारिश हो गई है उसकी बारिश नीचे होनी भी नज़र आने की होएगी। बाकी है कोई सूरत हाल है जी असने गली नहीं जी वीडियो तक लगे हो मजीद जी चलने उस तरफ। एक रिक्वेस्ट है अगर तक मेरे चैनल की सब्सक्राइब नहीं किया लाजमी सब्सक्राइब कर छोड़ो ना जो बेल आइकन है वह भी प्रेस कर छोड़ो और जोड़े भैन भरा रूटीन वीडियो तकने हो अपना कीमती टाइम कट के और उस तो अलावा मेरे चैनल की सब्सक्राइब किए उन्होंने बहुत बहुत शुक्रिया। मैं उस जगह तक पहुँचा जैसा कि मैं तुसें वीडियो ने शुरू तक दसिया सी कि यह वो बिजली का खंभा है जोड़ा शार्ट होया है और इधर तकने पे मुकम्मल तौर पर रास्ते ब्लॉक वगैरह रख के तो निशानदेही की ने क्या साइड तो गुजर के आवो क्योंकि इस साइड तो मुकम्मल एरिया जोड़ा ये दीवारां तुसें नज़र आनियां पे सारियां शार्ट सन और महकमा विज्ञान ने बंदियां बिजली तो ठीक कर छड़ी है। इतों उपरों कोई खराबी हुई सी पर वो तो ठीक हो गई है। जोड़ा नुकसान होना सी जोड़ा जानवर मरिया इस बिजली नाल करंट की वजह तो वो तो मर गया। इधर संगी ए नज़र आना पाया जी पई है कट्टी जिसकी करंट लगा और ये फौरी तौर पर मर गई है। चाहे कोई सूरत हाल संगी इस एरिया नज़र आनी पई। बाकी जी हम चलने नीचे जितों बरसाती नाला गुजरना उस एरिए तो उधर क्या सूरत हाल शेयर कर।
इस टाइम जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं उस जगह तक पहुँचे हाँ, उस एरिए पहुँचे हाँ जिथों ये बरसाती नाला जरा जिसी सलाबी रेला भी तुम आ सकते हो असले ग्रां ने बिल्कुल करीब तो गुजरना है। और इस टाइम तुसें मेरी बैक साइड है एक रोड भी नज़र आवन लगी होगी, एक टुटी है रोड है और ये रोड जी है इस बरसाती नाले तरोड़ी सी अज तो तकरीबन 3 to 4 साल पहला एक बहुत बड़ा सैलाबी रेला असने ग्रां ने करीब तो गुजर के गया सी, जिस विच ये असनी जी रोड है जी असने ग्रां जानी है ये पानी इसकी बहा के लै गया सी। अगे चल के तुसें दसने जी सामने तकने भाई मुकम्मल तौर पर ये जी रोड है टूट फूट का शिकार हो गई है। इस टाइम तो इतने घाह वगैरह निकल आए हैं, बहरहाल किसी दौर ही रोड होनी सी। तो सामने तकने पे जी आ जो सामने एरिया तुसें नज़र आना पाया, इस एरिए चों असी पार गुजरने सा सेंटर में मुकम्मल रोड सी। इधर तकने पे जी रोड बिल्कुल नज़र ही को नहीं आवन लगी और ये जरा सैलाबी रेला सी जी इस रोड की बहा के लै गया सी। बाकी यह कोई सूरत हाल है जी। इधर तुम तकने पे कितनी बड़िया बड़िया दराड़ा पै गई और इतना पानी ना फ्लो सी कि बिल्कुल ये पानी इस कंक्रीट की मुकम्मल तौर पर कंक्रीट हुई सी और इस कंक्रीट की बहा के लै गया सी। अगे तक तुम नज़र आनी है भी जी ये मुकम्मल तौर पर रोड है और ये रोड सीधी अगे असले ग्रां तक जानी है। बाकी इंशाल्लाह हुण तुसां नाल पानी ने हवाले नाल अपडेट भी शेयर करने कि इस टाइम असा जो बरसाती नाला असने ग्रां ने करीब तो गुजरना पाया उसके अंदर पानियां नहीं कि लेटेस्ट सूरत हाल है। अल्हम्दुलिल्लाह जी इस टाइम मैं बरसाती नाले ने बिल्कुल करीब खड़ा और उस रोड पर मौजूद हाँ जी रोड असने ग्रां भी जानी है, जिस रास्ते तो असी रोज़ गुजर के जाने और जैसा कि मैं तुसें पहला दसिया कि बारिश शुरू हुई है और ये बारिश जी है अल्लाह ताला की रहमत है और तकरीबन इस टाइम 12 घंटे तो बहुत टाइम हो गया बारिश भी लगे हैं और मैं बिल्कुल बरसाती नाले ने करीब खड़ा और तुसें कैमरा मैन साहब दसणगे इस टाइम तकने पे बरसाती नाले की सूरत हाल है। बरसाती नाले ने अंदर पानी जरा उस तरह ना या कोई पानी इस तरह ने बरसाती नाले च आना है, ये तकरीबन भी इतना पहुँचने पानी की 6 to 7 घंटे लग जाने क्योंकि काफ़ी दूर तो आना है और जेडे पहाड़ ने इधर तुम कैमरा मैन साहब दसणगे इस साइड पर इस टाइम बारिश बहुत तेज़ है, बिल्कुल पहाड़ को नज़र आने पे काफ़ी दूर पहाड़ हैं और इन पहाड़ों तो बैक साइड पर जरा असना कश्मीर है जरा इंडिया ने कब्जे है वो कश्मीर है और ये जो बरसाती नाले पानी आना है कुछ असने पढ़ाना है और कुछ जरा इंडिया ने कब्जे असना कश्मीर है उस एरिए चो आना है और पानी तकरीबन इतने तकने पे पानी नहीं इस टाइम तकने पे जी पानी नहीं सूरत हाल पानी का फ्लो जरा काफ़ी तेज़ है। इधर तुसें नज़र भी आवन गया पर अज अजे तक पानी उस तरह ना नहीं आया जिस तरह आमना होना है। अल्लाह ना करे कि उस तरह ना पानी आवे क्योंकि जिस टाइम पानिया की स्पीड और पानिया की जरा मकदार है उसमें इजाफा होना है तो यह जरा तुसें खुश्क एरिया नज़र आना पे इस मुकम्मल एरिए अगे तक पानी नज़र आना है और इस साइड का भी तुसें सूरत हाल नज़र आनी है भाई जी इस साइड का भी सारा पानी होगा इस रोड तो क्रॉस करना है जी रोड तुसें नज़र आनी है भाई पर अल्लाह ना करे इस तो ज़्यादा जरा सैलाबी रेला वो आवे क्योंकि जैसा कि मैं तुसें पहला भी दसिया सी पिछली वीडियो भी कि इस साइड का जरा एरिया है इधर तुसें नज़र आना पाया इधर अगे काफ़ी घर न जेडे असले ग्रां ने और बिल्कुल बरसाती नाले ने करीब उन्होंने घर न। अल्लाह ना करे ये पानी जी मकदार है इसमें इजाफा हुआ है और उन्होंने घर में पानी दाखिल हुआ है बहरहाल कोई सूरत हाल तकने पे जिस टाइम फ्लो नहीं स्पीड पानी तकने पे और बारिश जी है बहुत ही तेज़ लगी है। जो एरिया तुसें नज़र आना पाया इस एरिए पानी नहीं जो गहराई है वो काफ़ी ज़्यादा बाकी कोई सूरत हाल है जी अली साहब ने कोई गलबात करने बारिश ने हवाले नाल छतरियाँ लै आए छतरियाँ आंदे के बावजूद भी कपड़े सारे जो सिज गए क्योंकि मोटरसाइकिल तो आया इधर मोटरसाइकिल पार्क किया उधर सामने तुसें नज़र आना पाया करीब तो नहीं आता कि कोई पता नहीं किस टाइम इतों फ्लो पानी जरा उपर हो जाए रोड ने उपर और जिस टाइम पानी रोड ने उपर हो जाएगा इस एरिए इतों नीचे गिरना पवेगा तो फिर पानिया चो नसना भी काफ़ी मुश्किल हो जाना क्योंकि पानिया की स्पीड जी है बहुत तेज़ हो जानी है। इस टाइम तुसें नज़र आना पाया इस बरसाती नाले की क्या सूरत हाल है और सैलाबी रेला कितनी स्पीड नाल आवन गया। अली साहब पानी ने वाले क्या आखने हो पिछली बार पानी ज़्यादा सी अज ज़्यादा है? पिछली बार पानी ज़्यादा सी लेकिन अच्छा। इस बार अजे
उस तरीके ना नहीं आया पानी, लेकिन पानी अभी भी काफ़ी है। बहरहाल अल्लाह ना करे ज़्यादा आवे, क्योंकि वो जेह्ड़े उस साइड तक घर न जी उन्ना घरां तक पानी ना जाए। जी बाकी अली साहब इस पानी च पार हो सकने हैं? नहीं, क्यों, क्या करना है यार? आदत नहीं, हैं? आदत कोई नहीं है। पानी च पार होने की आदत कोई नहीं? जी अच्छा, बाकी बारिश ने वाले ने कोई दसो ना लेटेस्ट अपडेट जी अज बारिश लगी है? बारिश के सुबह नहीं लगी है, लेकिन अभी तक रुकी नहीं, अभी भी तेज़ है काफ़ी, कपड़े तक सकने वाले। बाकी इधर तकने पे जी बड़े बड़े दरख्त रुड़ के आने ने, जरा बरसाती नाला इस विचों इधर तकने पे कोई दरख्त पे है, इधर तुसेंगी नज़र आना पे कोई रुड़ के आए पानिया विचों। बाकी असी थोड़ी देर इत्थे ही हाँ, थोड़ी देर इत्थे थल्लांगे, पानी वगैरह तकांगे और इस बारिश ने पानी च नहांगे, तो इंशाल्लाह उस तो बाद घर की तरफ जाके देखने हैं पानी स्पीड इजाफा होना या नहीं होना। यह जो तुसें पानी नज़र आना पे सारा सैलाबी रेले का पानी है। जिस टाइम पानी चोखा होना तो इस साइड तो ओवरफ्लो होना है और नीचे जरा इस रास्ते पानी गुजर के जाना। बाकी है कोई सूरत हाल बारिश नहीं, तो तकने पे कितनी तेज़ बारिश इस टाइम भी लगी है, तुसेंगी वीडियो नज़र भी अल्हम्दुलिल्लाह आने लगी है। मैं बिल्कुल अपने घराने करीब खड़ा और तुसेंगी सामने सूरत हाल नज़र आनी है पई। इधर मुकम्मल तुसेंगी बारिश का पानी नज़र आना पाया और इस साइड तक तकने पे जी जितनी ज़मीनें ये सारियां इस टाइम पानिया फुल हो गई हैं और एक सूरत हाल है जी। और बारिश तकने पे सामने इस टाइम भी तेज़ बारिश लगी है। इधर तुसेंगी नज़र आएगा थोड़ी देर बिच थले चला जाना पानी हाँ वो निकली है कुछ ये फिर पानिया भी चली गई है। तो तकने पे जी सूरत हाल बहरहाल परिंदे जड़े न ये भी इंजॉय करन लगे हैं, तुसेंगी नज़र आनी भी सूरत हाल कितनी तादाद परिंदे उड़न लगे और बारिश ने पानिया नाल नहान लगे तो इंजॉय करने। तकने पे बिल्कुल मकाना ने करीब पानी पहुँच गए है और जरा असा ने बरसाती नाला गुजरना उसने वीडियो बना के शेयर की है कि अज इस बारिश ने के लेटेस्ट अपडेट है। नहीं भाई जी सनी जी ग्रां गली है इसने चट गिर गया और शदीद बारिश की वजह तो जैसा कि मैं तुसें पहला दसिया तकरीबन 12 घंटे तो अबव टाइम हो गया, लगातार बारिश लगी है और रास्ते च उपर रट बने असी और मुकम्मल तौर पर इधर तुसेंगी ढट्ठिया नज़र आवन लगे है और अगैन एक और नुकसान हो गया। तो तकने पे जी सूरत हाल। अब्दुल्ला क्या करने गए? बारिश काफ़ी ज़्यादा हो गई है, अजे तक स्टिल लगी है। इस टाइम तकरीबन 2:30 ने अराउंड अबाउट टाइम है, 2:30 से 3 हो गए होंगे, तो अजे भी स्टिल बारिश शुरू हुई है। इधर तकने पे मेरे भी सारे कपड़े बारिश नाल मुकम्मल तौर पर गिले हो गए और अली साहब भी इंजॉय करने। बाकी है कोई सूरत हाल से जी है वीडियो है जी मैं सारे भैन भरावां नाल बारिश के हवाले नाल लेटेस्ट अपडेट शेयर की है कि अगैन जी असल एरिया एक बारिश ना स्पैल आए है कि कदों तक रह सी अली ताला ही बेहतर जानना, पर ये इत्थे तक अपडेट सी जी मैं सारा शेयर की है क्योंकि काफ़ी भैन भरा मैसेज करने कि लेटेस्ट अपडेट शेयर कराया करो अपने एरिए नहीं करना। आज वीडियो पसंद आई है, अगर वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने भैन भरावां अपने दोस्तों से। अगर अज तक चैनल की सबसक्राइब नहीं किया तो सबसक्राइब कर छड़े ना, जो बेल आइकन है वो प्रेस कर छड़े। और आखिर तो फिर जो भैन भरा रूटीन वीडियो तक ने कीमती टाइम कट के और मेरे चैनल की सबसक्राइब किए उन्होंने बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत जल्द नई वीडियो फिर हाजिर हो सा, तब तक इजाज़त दो, अपनी दुआओं याद रखिए। अल्लाह सुनने वाला है।